फ्रेंड्स, मेरा नाम है आर्यन और आप देख रहे हैं ई मोड। और मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कैसा होता है WWE 2K फॉर फ्री। हम देखेंगे कि प्ले स्टोर में हमने सर्च मारा WWE 2K। आप देख सकते हैं कि ये रुपीज़ में है, पर मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ ये कैसा होगा फॉर फ्री। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जाएंगे ब्राउज़र पर, फिर हम सर्च करेंगे एप्टॉइड। हमने सर्च कर दिया है, फिर हम क्लिक करेंगे एप्टॉइड पर। और इंस्टॉल एप्टॉइड, डाउनलोड। चुका है, मेरा पहले से ही इंस्टॉल्ड है, तो मैं एप्टॉइड ही खोलूँगा डायरेक्ट। और हम यहाँ पे सर्च मारेंगे WWE 2K। नीचे जाएंगे अभी, जस्ट मिनट। सी दिस इज WWE 2K फॉर फ्री। आप इंस्टॉल करिए और खेलने का मज़ा लीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग मी और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।